अल्लाह ताला के ये 4 नाम आपकी सारी जिंदगी काम आएंगे, इसे ज़हन नशीन कर लीजिएगा। अल्लाह ताला का एक नाम है या जब्बारू, या जब्बारू। अगर आपका दिल टूटा हुआ है, आप अंदर से बहुत उदास रहते हो, तो या जब्बारू आप पढ़ा करें, जिसका मतलब है कि ऐ जख्मों को भरने वाले, मेरे दिल को भी जोड़ दे। और अगर आप रिस्क में बरकत चाहते हैं तो अल्लाह ताला का एक नाम है या रज़्ज़ाक, जिसका मतलब है कि ऐ रिस्क अता करने वाले, मेरे लिए भी गैब से रिस्क के खजाने